हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब? अच्छे ही होंगे। तो ये वीडियो है स्पेशल एलकेजी टू यूकेजी के लिए। अब टीचरों को आता सब कुछ है, लेकिन बस इतना कहना चाहूँगी कि हम जो काम करें, बच्चों को ना कलर बड़े पसंद होते हैं, उनको कलर के साथ खेलना बड़ा अच्छा लगता है। तो जो भी चीज़ें हमें उनको सिखाने, थोड़ा उनको हाईलाइट किया जाए। ठीक है, जैसे हम करेंगे आज साउंड। आपको बहुत अच्छे से आते हैं साउंड कराने, मुझसे भी अच्छे करा सकते हो आप। मुझे तो खैर इतने नहीं आते होंगे। तो उसी पे फोकस है, सबने एक आध साउंड कराना, तो हम कैसे कराएंगे उस पर ध्यान देते हैं। ठीक है, देखो मैंने लिखना है यहाँ नंबर 1 रैट। ठीक है, अब इसमें एक कौन सा साउंड था कौन सा नहीं, हमारे नहीं समझ, इतना मतलब छोटे बच्चों को जल्दी चीज़ें क्लियर नहीं होती, टाइम लगता है। ठीक है, अब हम इसको दूसरे तरीके से करेंगे। ठीक है, मैंने लिखना है रैट। ठीक है, अब इसमें साउंड किसका लगाना है? एक आध साउंड लग रहा है। जब तक बच्चों के चीज़ें क्लियर नहीं है, आप कुछ टाइम के लिए जिसका साउंड लगा रहा है उसको कलरफुल कर दीजिए। अब उनको दूर से हाईलाइट हो जाएगा कि इसमें साउंड किसका है, ए का। ठीक है, एक इसको पढ़े बच्चा, एक इसको पढ़े, तो ये उसके जल्दी समझ में आएगा। ठीक है, तो चीज़ें हमने करनी है बच्चों को आसान हो जाए, थोड़ा आसानी से समझ में आए, उन पर प्रेशर ना बने। तो मैं बस इतना चाहती हूँ कि बच्चों को पढ़ाओ खेल खेल में, एज अ लाइक ए गेम। ठीक है, डोंट प्रेशराइज, उनको ऐसा ना लगे कि उनके ऊपर कोई प्रेशर है, पढ़ रहे हैं, बर्डन है, ऐसा नहीं, एज अ गेम खेलते हैं, ऐसे पढ़ाइएगा उनको। ठीक है, अब नेक्स्ट वर्ड लिखा, जैसे मैंने बैट, जैसे मैंने ये लिखा बैट। ठीक है, अब इसी को अगर हम अलग ऐसे लिखते हैं बैट, सॉरी गलत हुआ ये लिखा हमने बैट। ठीक है, और इसके साथ में हमने साउंड किसका यूज करना है, ए का। ठीक है, फोर्थ वर्ड हम अगला वर्ड लिखते हैं मैट। मुझे तो खैर इतने नहीं वर्ड भी नहीं इतने याद होंगे, आप लोगों को ज़्यादा आते हैं, लेकिन बस मेरा कहना इतना है कि आप बच्चों को ऐसे कराओ कि उनको चीज़ जल्दी समझ में आए। हमने लिखना है मैट, अब उनको साउंड सिखाने हमें, तो जो साउंड सिखा रहे, जिसकी सिखा रहे, उसको थोड़ा हाईलाइट कर दीजिए। ठीक है, मैंने यहाँ फिल करना है ए, तो उनको दूर से दिख रहा है साउंड किसका है, ए का। ठीक है, अगला वर्ड लिखते हैं हम CAT कैट। अब इसी को थोड़ा तरीके से लिखेंगे तो बच्चों को जल्दी समझ में आएगा। ठीक है, CAT कैट। ठीक है, HAT हैट। HAT हैट। कैन, CA कैन। ठीक है, TAP टैप। सुंदर लग रहा है देखने में, लग रहा है ना? अच्छा आएगा ना बच्चों को ऐसे जल्दी समझ में। अब आप दोबारा देखिए, एक बार देखिए, हमने साउंड ऑफ ए कराने हैं। अगर हम ऐसे लिख देते हैं तो बच्चे को जल्दी क्लियर नहीं होगा कि साउंड किसका है, साउंड है क्या, कौन सा है इसमें साउंड, बच्चा हो जाएगा थोड़ा परेशान। और बच्चे को हमें ऐसे लेके चलना है कि उसके इजीली समझ में आ जाए। ठीक है, तो आप ये देखिए, अगर हम जो हमने फिल करना है साउंड, जिसका भी हमें साउंड का, अगर हम इसको ऐसे लिखते हैं तो बच्चों को बिल्कुल दूर से क्लियर, मैम इसमें ए का साउंड फिल करना है, तो बोलोगे यस,
कैसे करना है बेटा, देखो ए का साउंड फिल करना है, ये हमने फिल कर रखा है, दूर से उनको हाईलाइट हो जाएगा, उनको ज़्यादा प्रेशर होने की जरूरत ही नहीं है। जल्द आपको भी मेहनत कम करनी पड़ेगी, आपके लिए भी थोड़ा आसान हो जाएगा उनको समझाना, और उनके बहुत जल्दी समझ में आएगा, बहुत अच्छे तरीके से। ठीक है, तो थोड़ा कोशिश ये कीजिए, क्योंकि कई स्कूलों में बस काम देना और ख़त्म कर देना, तो थोड़ा उस चीज़ से बाहर निकलिए, क्योंकि बच्चों को कलर बहुत पसंद होते हैं। ठीक है, तो थोड़े कलर के साथ काम कराइए उनको, जिससे उनको चीज़ें थोड़ी आसान हो जाए और उन बेचारों को बर्डन ना पड़े। ठीक है, ओके, बाय बाय, टेक केयर, गुड नाइट।